ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਦੋਸਤੋ ਪਿਆਰ ਭਰੀ ਫਤੇ ਕੁੱਲ ਕਰੇ ਇੱਕ ਵਾਰ ਫਿਰ ਤੋਂ ਤੁਹਾਡਾ ਸਾਡੇ ਚੈਨਲ ਸਵਾਗਤ ਹੈ ਤੁਸੀਂ ਜੁੜ ਗਿਓ ਤੀਰਥਵਾਰਡ ਦੇ ਨਾਲ ਭਾਰਤ ਦਾ ਝੰਡਾ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖਿਆ ਹੋਣਾ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਅਸ਼ੋਕ ਚੱਕਰ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖਿਆ ਹੋਣਾ ਤੇ ਉਹ ਅਸ਼ੋਕ ਚੱਕਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿੰਨੀਆਂ ਡੰਡੀਆਂ ਨੇ ਉਹ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖੀ ਹੋਣੀਆਂ ਨੇ ਤੇ ਉਹ ਅਸ਼ੋਕ ਚੱਕਰ ਆਇਆ ਕਿੱਥੋਂ ਆ ਕਿਵੇਂ ਉਹ ਭਾਰਤ ਦੇ ਝੰਡੇ ਤੇ ਸਥਾਪਿਤ ਹੋਇਆ ਉਹ ਵੀਡੀਓ ਆ ਦੇਖੋ ਵੀਡੀਓ ਸੁਣਿਓ ਤੇ ਪੂਰੀ ਜਰੂਰ ਸੁਣਿਓ तो दोस्तों बाद कमेंट बॉक्स में अपने विचार जरूर साझा करें आओ वीडियो देखो अशोक चक्र का जब मुद्दा उठा तब पूरी पार्लियामेंट में हंगामा शुरू हुआ पूरी पार्लियामेंट तंदना गई थी पहले राष्ट्र का कलर बनाने के लिए बाबा साहब ने पिंगली वेंकैया को चुना था पिंगली वेंकैया को कलर के बारे में जानकारी थी उनका संवैधानिक चयन बाबा साहब ने किया था पिंगली बैंकैया ने ध्वज का कलर तो बनाया लेकिन वो कलर ऊपर नीचे थे मतलब सफेद रंग उसके ऊपर फिर ऑरेंज और फिर हरा मतलब जो आप अभी राष्ट्र ध्वज को देख रहे हो तब वो ऐसा नहीं था बाबा साहब ने सोचा अगर अशोक चक्र हम रखें तो वो नीले रंग में होना चाहिए और झंडे के बीच में होना चाहिए ऑरेंज रंग पर अशोक चक्र इतना खुल के नहीं दिखेगा बाबा साहब ने सोचा अगर सफेद रंग को बीच में रखा जाए जो कि शांति का प्रतीक है उस पर अशोक चक्र खुल के भी दिखेगा और शांति के प्रतीक सफेद रंग पर बुद्ध के शांति संदेश का अशोक चक्र उसका मतलब बहुत गहरा होगा इसलिए बाबा साहब ने वो कलर ठीक से सेट किए और सफेद रंग बीच में रखा ताकि उसके ऊपर अशोक चक्र रखा जाए बाबा साहब ने जब अशोक चक्र का मुद्दा पार्लियामेंट में उठाया तब सबने विरोध किया गांधी नेहरू का कहना था कि झंडे पर गांधी का चरखा होना चाहिए जो की कांग्रेस पार्टी का संबल था बाबा साहब अकेले खड़े थे बाबा साहब बोले कि जब तक अशोक चक्र झंडे पर नहीं रखा जाएगा तब तक उस झंडे को संवैधानिक राष्ट्र ध्वज में संविधान में बिल्कुल नहीं लिखूंगा बाबा बाबा साहब साहब पर अड़े रहे ने बहुत भयंकर भयंकर उदाहरण दिए किसी को विरोध करने के लिए मुंह नहीं बचा आखिर बाबा साहब की वजह से पार्लियामेंट में अशोक चक्र का मुद्दा बहुमत से पारित हुआ और अशोक चक्र को कबूल किया गया राष्ट्रीय ध्वज तिरंगा जिसमें सबसे ऊपर केसरिया बीच में सफेद और सबसे नीचे हरा रंग है सभी रंग बराबर अनुपात में सफेद रंग की पट्टी पर झंडे के मध्य में नीले रंग का अशोक चक्र है केसरिया रंग देश की ताकत और साहस का परिचायक है बीच में सफेद रंग की पट्टी शांति और सत्यता को दर्शाती है हरे रंग की पट्टी धरती की उर्वरता विकास और पवित्रता की परिचायक है चक्र इस बात को दर्शित करता है कि जीवन गतिमान है झंडे की लंबाई और चौड़ाई का अनुपात तीन अनुपात दो है चक्र का व्यास सफेद पट्टी की चौड़ाई के लगभग बराबर होता है भारतीय राष्ट्रीय ध्वज के रूप में तिरंगे को भारत की संविधानकारी सभा द्वारा 22 जुलाई 1947 को अंगीकृत किया गया था अशोक चक्र को कर्तव्य का पहिया भी कहा जाता है ये 24 तीलियां मनुष्य के 24 गुणों को दर्शाती है दूसरे शब्दों में इन्हें मनुष्य के लिए बनाए गए चौबीस धम्म मार्ग भी कहा जा सकता है इसी कारण हमारे राष्ट्र ध्वज के निर्माताओं ने जब इसका अंतिम रूप फाइनल किया तो उन्होंने झंडे के बीच से चरखे को हटाकर अशोक चक्र को रखा

इसके बाद 1956 में जब पुरानी पार्टी को खत्म करके रिपब्लिकन पार्टी का गठन किया गया तो उसमें भी इसी नीले रंग के झंडे का इस्तेमाल किया गया इसलिए अशोक चक्र का रंग नीला रखा गया तो ये रही अशोक चक्र को हमारे राष्ट्रीय ध्वज में स्थान देने की बात आइए बात करते हैं इनके 24 तीलियों का मतलब क्या होता है पहली तीली है संयम यानी संयमित जीवन जीने की प्रेरणा दूसरी तीली आरोग्य निरोगी जीवन जीने के लिए तीसरी तीली शांति यानी देश में शांति व्यवस्था कायम रखने की चौथी तीली त्याग यानी देश और समाज के लिए त्याग की भावना का विकास पांचवी तीली शील व्यक्तिगत स्वभाव में शीलता की शिक्षा छठवी तीली है सेवा देश और समाज की सेवा की शिक्षा सातवीं तीली क्षमा मनुष्य एवं प्राणियों के प्रति क्षमा की भावना आठवीं तीली प्रेम देश और समाज के प्रति प्रेम की भावना नौवीं तेली मेत्री समाज में मेत्री की भावना दसवीं तेली बंधुत्व देश प्रेम और बंधुत्व को बढ़ावा एकता और अखंडता को मजबूत रखना बारहवीं तेली है कल्याण देश और समाज के लिए कल्याणकारी कार्यों में भाग लेना तेरहवीं तेली समृद्धि देश और समाज की समृद्धि में योगदान देना चौदवी तेली उद्योग देश की औद्योगिक प्रगति में सहायता करना पंद्रहवीं तीली सुरक्षा देश की सुरक्षा के लिए हमेशा तैयार रहना सोलहवीं तीली नियम निजी जिंदगी में नियम संयम से बर्ताव करना सत्रहवीं तीली समता यानी समतामूलक समाज की स्थापना करना अठारहवीं तीली अर्थ धन का सदुपयोग करना उन्नीसवीं तीली नीति देश के नीति के प्रति निष्ठा रखना बीसवीं तीली न्याय सभी के लिए न्याय की बात करना इक्कीसवीं तीली सहयोग आपस में मिलजुल कर कार्य करना बाईसवी तीली कर्तव्य अपने कर्तव्य का ईमानदारी से पालन करना तेसवी तीली अधिकार अधिकारों का दुरुपयोग न करना चौदवी तीली बुद्धिमत्ता देश की समृद्धि के लिए स्वयं का बौद्धिक विकास करना सभी तीलियां सम्मिलित रूप से देश और समाज के चहुमुखी विकास की बात करती हैं। यतीलिया सभी देशवासियों को उनके अधिकारों कर्तव्यों के बारे में स्पष्ट संदेश देने के साथ साथ ये समृद्धि के लिए प्रयास करते रहने चाहिए देखिए जिड़िया भारत झंडे अशोक चक्र 24 30 ਲੀਆਂ ਨੇ 24 ਡੰਡੀਆਂ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਕੀ ਮਹੱਤਵ ਹੈ ਹਰ ਇੱਕ ਡੰਡੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੀ ਅਰਥ ਹੈ ਤੇ ਉਸ ਚੱਕਰ ਨੂੰ ਸੈਂਟਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੀ ਕਿਉਂ ਲਾਇਆ ਗਿਆ ਤੇ ਇਸ ਵਿੱਚ ਭੀਮ ਰੌਮਵੇਦਕਰ ਦਾ ਕੀ ਯੋਗਦਾਨ ਸੀ ਵੀਡੀਓ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖੀ ਆ ਸੁਣੀ ਆ ਸਮਝੀ ਵੀ ਆ ਤੇ ਵੀਡੀਓ ਨੂੰ ਅੱਗੇ-ਅੱਗੇ ਸ਼ੇਅਰ ਜਰੂਰ ਕਰਿਓ ਤਾਂ ਕਿ ਹੋਰ ਨੂੰ ਵੀ ਇਹ ਜਾਣਕਾਰੀ ਮਿਲ ਸਕੇ ਵੀਡੀਓ ਬਾਰੇ ਆਪਣੇ ਵਿਚਾਰ ਕਮੈਂਟ ਬਾਕਸ ਵਿੱਚ ਜਰੂਰ ਸਾਂਝੇ ਕਰਿਓ ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ